हेलो गाइस, वेलकम टू मिनी व्लॉग। फैसलाबाद का मौसम बड़ा ख़राब हो रहा है 3-4 दिन से। आज भी बहुत बारिश हुई है। मैं अपने मामू की दुकान पे गया था, बाबर भाई से मिला जाके। बाबर भाई ने कहा यार मुझे भी वीडियो में लिया कर। उसके बाद में मैं नाश्ता लेने चला गया शानी के साथ नाश्ता लिया मैंने। मज़े के होते हैं यार, बहुत चने, कसम खुदा की। यहाँ पे थोड़े एक्शन उक्शन मारते हुए चने और दरदा लिया। यहाँ पे नान लेने आया मेरा पुत्र, ये काचू पूरा नहीं पंजाब है। नाश्ता करने के बाद चाय चू पी। इधर बैठ के मैं सोच रहा था यार क्या बनेगा मेरा। चाय पीने के बाद बस आए हैं वापस, और इतनी स्पीड में बारिश होने लग गई। देखो तुम इसके हाल देखो बस। ये मेरा पुत्र काछू पूरा नहीं है, पंजाब है। इधर इतना पानी खड़ा हो गया था गोडे गोडे में, क्या बताऊं। माशाल्लाह अल्लाह की रहमत हो रही है। तो मैं फंस गया, ना आगे का ना पीछे का। पानी इतना खड़ा हुआ था, होटल पे चाय लेने आया था। रात हो गई, रात को फिर हम होटल पे लूडो खेलने चले गए। यहाँ पे बैठ के मैं अपनी वीडियो बना रहा था। ठीक है, व्लॉग पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब करना। बाय बाय, सपोर्ट करो यार।